क्रिएटर हो और हर एक वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट ढूंढते ढूंढते थक गए हो तो आज से टेंशन खत्म। हर बार गूगल, यूट्यूब, अलग अलग वेबसाइट, फिर भी वो परफेक्ट विश पॉप क्लिक नहीं मिलता, टाइम बर्बाद। पर अगर मैं बोलूं कि जितना साउंड इफेक्ट तुम चाहते हो वो एक ही जगह मिल जाते हैं तो हाँ, इसके लिए सिंपली कैपकट खोलो, नीचे ऑडियो पे टैप करो और साउंड इफेक्ट में जाओ। यहाँ पॉप, स्वाइप, ग्लिच, कार्टून, सिनेमैटिक सब रेडी है। बेस्ट बात क्या, इन्हें यूज करते ही तुम्हारी वीडियो का इम्पैक्ट 4 गुना तक बढ़ जाता है। 0 कॉपीराइट झंझट और 0 एडिटिंग पे। तो आज से ही साउंड इफेक्ट के लिए इधर उधर मत भागो। तो कैपकट खोलो और अपनी वीडियो को थोड़ा प्रो मैजिक लेवल दे दो।